सो गाइस, आपके एयरबड्स में एक में आवाज़ नहीं आ रही है, एक में आ रही है, या फिर एक में कम आ रही है, एक में सही आ रही है, तो आप इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं। तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं? आपके पास कोई भी एयरबड्स हो, कोई भी फ़ोन हो, ठीक है, जिसमें आपको ये प्रॉब्लम आ रही है। अब जैसे कि मेरे पास ये एयरबड्स रियलमी का है और फ़ोन मेरे पास एमआई का है, ठीक है। एमआई का आपके पास होगा या फिर आपके पास रियलमी का होगा, मेरे पास सभी फ़ोन है, ठीक है। तो आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, तो इसे कैसे ठीक करेंगे? सबसे पहले आप इसे बंद करके अलग कर दीजिए और यहाँ पे वीडियो को पूरा देखिए, ठीक है। वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा इस चैनल पे हेल्पफुल वीडियोस लेके आता रहता हूँ। तो सबसे पहले आप अपनी फ़ोन की सेटिंग पे क्लिक करेंगे। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको देखना है एडिशनल सेटिंग, ये देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा एक्सेसिबिलिटी, इस पर क्लिक करना है। एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपको दिखेगा हियरिंग, ये देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको मेन सेटिंग करनी है। अब यहाँ पे आपको ये देखना है कि मोनो ऑडियो ये आपका ऑन तो नहीं है। अगर ये ऑन है तो ये जो लाइन है, ये वाली लाइन, ये यहाँ पे बीच में होनी चाहिए, ना लेफ्ट साइड ज़्यादा होना चाहिए ना राइट साइड ज़्यादा होना चाहिए, बिल्कुल फ्रंट में बीच में होना चाहिए, ठीक है। इस ऑप्शन को बंद करके यहाँ पे आपको बीच में ही इसे रखना है, ठीक है। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से बैक हो जाना है बस, ठीक है। अगर यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे आप ऊपर सर्च बार में सर्च कर सकते हैं मोनो ऑडियो, मोनो इस तरीके से डालना है ऑडियो, तो ये ऊपर ही आपको दिख जाएगा, ठीक है। सीधी सी सिंपल सी सेटिंग है। तो अगर आप ये कर लेंगे उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी। दोनों एयरबड्स के जो यहाँ पे स्पीकर हैं, दोनों में आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगी। फिलहाल मैं इस वीडियो को लेता हूँ विदा। वीडियो कैसी लगी कमेंट पे जरूर बताइए। जय हिंद।